चैनल और माई सेल्फ प्रवीण ढवले। हम लोग आज पुणे आए हैं नेटिव प्लेस में। वीकेंड भी बोला एंजॉय करेंगे और लेक्सी एंड टाइसन को विलेज दिखाएंगे, मतलब गांव का थोड़ा सा शेयर कराएंगे। ठीक है, सो आज के वीडियो में हम आपको दिखाएंगे कि उनका डेली रूटीन में हम उनको क्या खिलाते हैं और खाते वक्त उन दोनों का बिहेवियर कैसा होता है। उनका दोपहर का मील है, मतलब बेसिकली 4 से 5 घंटे के बाद उनको खाने के लिए हम देते हैं। सो अभी अराउंड 1 बजे है और अभी उसका डेली रूटीन में उनको मैं रॉयल कैन का जो स्टार्टर होता है पपीज़ के लिए वो, और उसके साथ दोनों को एक उस पर मिक्स करके मैं उनको दे दूंगा। मतलब डेली बेसिस पे हम उनको एक देते नहीं है, बट एवरी अल्टरनेटिव डेज हम उनको उनके फूड के साथ एक मिक्स करके देंगे। अभी आपको दिखाएंगे कैसा वो मिक्स करके मैं दे रहा हूँ। बोलायचं ना फक्त, न बोलता राहा. अन्न पण देणार ना त्याच्यात पण. अभी इनको 2 एग है, उसमें से एक में से जो येलो वाला होगा एक पूरा निकाल दूंगा और एक हाफ हाफ दोनों में डाल दूंगा और वाइट दोनों का अलग अलग से दूंगा। Come, Lexi, Tyson. Come, Tyson. Come. इनको मैंने पहले से हैबिट लगाया, अदरवाइज जो भी दूसरे रॉटवीलर होते हैं या फिर दूसरे कोई डॉग्स होते हैं उनको जब हम खाना खिलाते हैं तो वो टाइम पे दे माइट मतलब हमारे ऊपर वो भौंकने या फिर काटने की कोशिश करते हैं। बट बचपन से अगर हम मतलब जब उनको खाना खिलाते हैं वो टाइम पे अगर हम उसमें हाथ ये करके मिक्स करके डालेंगे तो पहले से उनको हैबिट हो जाएगा और आगे जाके बाइटिंग का इशू नहीं होगा, टाइम के बाइटिंग का इशू नहीं होगा। ये दोनों भी मतलब उस तरह से पहले से मैंने उनको हैबिट लगाया, कोई दिक्कत पता नहीं है उसमें और आराम से वो